हेलो एवरीवन। अगर आपको भी हो गई है सर्दी जुकाम और खांसी और नहीं छोड़ रही है पीछा, तो यह होममेड काढ़ा देगा आपके नाक गले में आराम और दूर करेगा आपकी सर्दी जुकाम और खांसी। चलिए देखते हैं इस काढ़े को कैसे बनाते हैं। सबसे पहले एक पैन में 1 गिलास पानी लेंगे। उसमें तेज पत्ता, आधा चम्मच पिसा अदरक, 5 लौंग, दालचीनी, आधा चम्मच अजवाइन, थोड़ी सी काली मिर्च, हल्दी और काला नमक। अब इसमें गुड़ का छोटा टुकड़ा और 10 तुलसी पत्ती भी डाल देंगे। अब इसे उबालकर पानी को आधा कर लें। हमारा काढ़ा तैयार है। इस काढ़े को आपको गुनगुना ही पीना है। ध्यान रखें, इसे पीने के बाद आपको पानी नहीं पीना है। इससे आपकी सर्दी खांसी जुकाम सही हो जाएगी। ऐसे ही वीडियोस के लिए आप हमारी होम रेमेडी की प्लेलिस्ट देख सकते हैं। और अगर यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब दिस चैनल।